तो अभी आपके सामने एक हैंडसेट है जो सैमसंग का कोई मॉडल है। सैमसंग जो इस पे लिखा है M12 लिखा है। क्या लिखा है? M12। अब इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है? इसके अंदर प्रॉब्लम ये है, इसके अंदर साउंड से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है। और जिसके पास से ये आया है उनका कहना है कि हमने इसका CPU वगैरह भी रिवॉल्व करके देख लिया है, साउंड IC वगैरह भी चेंज करके देख लिया है, और यहाँ तक कि उन्होंने पावर भी चेंज कर दिया है। तो ये फिर भी साउंड के इशू में ही है ये हैंडसेट। हमें ये देखना है कि इसके अंदर साउंड का इशू कहाँ से बन रहा है ना। जब पावर कर दिया, ऑडियो IC चेंज कर दिया, CPU रिवॉल्व कर दिया, तो फिर पीछे जो रह रहा है, फिर कोई कह सकते हैं आपस में जो कम्युनिकेशन लाइनें होती है, जो प्रोटोकॉल लाइनें होती है, उनमें कोई डिस्टर्बेंस हो सकती है। या ओनली रिसीवर काम नहीं करता तो हम कहते हैं ओनली रिसीवर काम नहीं करता। लेकिन इसमें हम देखते हैं, उनका कहना है कि पूरा साउंड सर्किट ही डिस्टर्ब है पूरा। हाँ, अब देखिए हैंडसेट आपके सामने ऑन हो चुका है। अब इसके कोड वगैरह या लॉक क्या है देख लेते हैं एक बार। तो थोड़ा सा लाइट हम बढ़ा देते हैं। सैमसंग में हम इसको चेक करने के लिए यहाँ पर *0 डालेंगे तो हमारे सामने इसकी जो चेकिंग का प्रोसेस आ जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम यहाँ देखिए क्या क्या लिखा है, स्पीकर लिखा है, रिसीवर लिखा है। तो अगर हम यहाँ पर, ये मैंने अभी सब बोर्ड को दबा के रखा है और मैं अगर स्पीकर पे टच कर रहा हूँ तो देखिए टच नहीं हो रहा है। अभी टच हुआ लेकिन कोई आवाज वगैरह कुछ भी नहीं आ रही। ओके, रिसीवर पे मैं क्लिक कर रहा हूं तो गया है रिसीवर। मैं खुद महसूस कर पा रहा हूं कि कोई आवाज नहीं आ रही। आप में से कोई चेक कर सकता है आगे, ये रिसीवर में भी कोई आवाज नहीं आ रही। देखिए, नहीं, कोई प्रकार की कोई वॉइस नहीं है, कोई प्रकार का कोई साउंड नहीं है। यहाँ पर भी हम देखें तो यहाँ नहीं आ रहा। रही बात हमारे कुछ और सेक्शन चेक करने की, तो जैसे हमें इसका कोई टच वगैरह चेक करना है, तो देखो टच कैसे चेक होता है। यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो इस प्रकार से आपका टच चेक होता है। इसका मतलब फंक्शन सारे काम कर रहे हैं, लेकिन वहां पे नहीं आना मतलब क्या हुआ? आवाज नहीं आना मतलब क्या हुआ? खराब है। खराब कौन है? दोनों एक साथ, रिसीवर वगैरह तो एक साथ हो नहीं सकते, है ना। देखो पूरा चेक हो गया ये। ओके, जब तक वो पूरी लाइन नहीं होती तब तक ये बैक नहीं आता है। तो यहाँ पर न तो आपका स्पीकर में आवाज आ रही, नहीं रिसीवर में आ रही है। रही बात अपने फिलहाल हम इसको बैक कर देते हैं। वाइब्रेट का क्या करना अपने को। फिलहाल रही बात अपनी साउंड की, तो हम साउंड रिकॉर्डिंग में जाके एक बार इसकी रिकॉर्डिंग करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको ये लाइन भी दिख रही होगी, एकदम स्टेबल लाइन जा रही है। जब भी रिकॉर्डिंग होगा वो वेव बनेगी, अप डाउन की वेव बनेगी। तो ये भी क्लियर हो रहा है कि न इसका रिसीवर काम कर रहा है, न इसका रिंगर काम कर रहा है, नहीं आपका इसका माइक काम कर रहा है। पूरा साउंड सिस्टम डिस्टर्ब है। समझ पा रहे? पूरा साउंड सिस्टम डिस्टर्ब है। तो फिलहाल हम इसको बैक कर देते हैं। बैक कर दिया और पलट के देखते हैं एक बार इसको। सेट में कुछ काम तो हो रखा है, सिल्डे वगैरह सारी निकाली हुई है। तो हम एक बार बैक साइड से भी देख सकते हैं। देखिए कंप्लीट सिल्डे निकाली हुई है इसकी, और उन्होंने इसमें काम किया है, उसके बाद में ये प्रॉब्लम आई है। ओके, तो हम भी इसमें एक बार देख लेते हैं क्या क्या है। इससे पहले मैं आपको स्कीमेटिक पे लेके जाता हूँ कि ये कौन सा M127 है। तो M127 में क्या हो सकता है। आगे आपके सामने क्या आया है, बोर्ड का व्यू। और बोर्ड के व्यू में हम साथ ही साथ ये देखते हैं कि इसके अंदर जो है किस किस से क्या क्या कनेक्शन है। यहाँ पे देखिए इसका ये पावर IC है, जिसमें पावर IC के अंदर माइक का और रिसीवर का आउटपुट हो रहा है। देखिए यहाँ पर ये रिसीवर टिप्स पे जा रही है लाइन, और यहाँ पर माइक पे जा रही है लाइन। और इसके अलावा देखिए यहाँ पर एक इनकी IC लगी है। तो इनका कहना है ये IC भी इन्होंने चेंज करके देख ली है, ये IC भी इन्होंने चेंज करके देख लिया। उनका ये भी कहना है कि हमने CPU भी इसका रिबॉल्व कर दिया है, फिर भी इसके अंदर ये प्रॉब्लम फिक्स नहीं हुई है। फॉर्मेट वगैरह तो शायद किया नहीं गया। फिलहाल फ़ोन को देख के लग रहा है कि फॉर्मेट भी
किया हुआ है। ओके, तो आगे हम चलते हैं और हम इसमें देखेंगे कि प्रॉब्लम कहाँ से बन रही है इसके अंदर। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, हमें सबसे पहले जो आईसी जिसको ऑपरेट कर रही है उस आईसी का जो कम्युनिकेशन हमें चेक करना है। एक पहले इस सिस्टम को आपको समझना पड़ेगा। इस सिस्टम को क्या समझना पड़ेगा कि माइक वॉइस इनपुट लेने के लिए है, रिंगर आपको सुनाने के लिए, रिसीवर आपको सुनाने के लिए। तो उस माइक जैसे मान के चलिए आपकी वॉइस ऑडियो सिग्नल को लेता है, फिर उसको डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करके आउट करता है, तो वो किसको भेजता है, यानी यहां से इन्होंने बताया है कि ये आईसी जो है डायरेक्टली सीपीयू के साथ कनेक्ट है। ठीक हो गया। तो फिर यहां देखिए, यहां पर ये माइक और रिसीवर और कुछ बताया वो भी पावर आईसी के साथ भी कनेक्ट है। तो पावर आईसी के साथ माइक का कनेक्ट होना मतलब कि पावर आईसी के अंदर भी इसका ऑडियो है, ऑडियो का कनेक्शन है। तो कहीं ना कहीं हमें ये सारी लाइनें 1 बाय 1 स्टेप बाय स्टेप हमें फाइंड आउट करनी पड़ेगी। कोई हमें लाइन मान के चले जो पूरा साउंड को ऑपरेट कर रहा है और उसकी एक लाइन ओपन है तो वो पूरे साउंड को बंद कर देगा। समझ आ रहा है? हमें सबसे पहले तो हमें इस रिंगर आईसी का ये जो कम्युनिकेशन है, लेकिन यहां पर समझने वाली बात यह है कि अगर इस आईसी के अंदर प्रॉब्लम होता, अगर ये लाइन कोई प्रॉब्लम होती तो ओनली रिंगर नहीं बजता, क्योंकि ये रिंगर आईसी है। ओके, तो फिर रिसीवर क्यों नहीं बज रहा, फिर माइक क्यों नहीं काम कर रहा? समझ आ रहा है? हो सकता है इसका जो रिंगर है वो खराब हो, ये भी हो सकता है। फिलहाल तो हम ये कह सकते हैं। तो फिलहाल हम डाउट करेंगे, क्योंकि माइक ओके है, रिसीवर ओके, हम डाउट करेंगे पावर आईसी के ऊपर। और पावर आईसी के अंदर ऑडियो से रिलेटेड जो लाइन है उनको हम चेक करेंगे कहां से आ रही है, जहां से आ रही है उसका जीआर होना चाहिए, है ना। तो नेक्स्ट करिए, हम इसका खोलते हैं बिटमैप, और बिटमैप के जरिए आपको ये चीज पता चलेगी कि सामने पावर आईसी आ चुकी है और मैं बिटमैप के जरिए आपको गाइड कर रहा हूँ। यहाँ पावर आईसी के अंदर देखिए आपको क्या देखना है। आपको बोर्ड के ऊपर देखिए शो पैड इन्फो लिखा है और शो पैड इन्फो पे क्लिक करना है। शो पैड इन्फो क्लिक करना है, जिससे आईसी के अंदर क्या लिखा है वो पता चल जाएगा। यहाँ पर देखिए आईसी के अंदर खूब सारे वर्ड ऐसे लिखे हैं, तो आपको ऐसी ऐसी चीजें नोट करनी है यहाँ पर जो साउंड से रिलेटेड हो। जैसे लिखा है एयर आउट। एयर आउट का मतलब होता है स्पीकर के लिए, कान वाले स्पीकर, रिसीवर के लिए। ओके, फिर लिखा है MIC NP, माइक वाली बात हो रही है। ओके, इसके अलावा इन्होंने PMI2S BCL के कुछ लिखा है, या B क्लॉक कह सकते हैं आप। I2S0 डाटा 0 लिखा है, ऐसे करके। यानी मैं यहाँ समझाना आपको ये चाह रहा हूं कि I2S कम्युनिकेशन जो होता है वो साउंड के अंदर काम करता है, साउंड को ऑपरेट करता है। I2S कम्युनिकेशन हम आगे जाके पढ़ेंगे कम्युनिकेशन। तो I2S जो कम्युनिकेशन है वो साउंड के अंदर काम करता है। अगर मैं घुमा फिरा के बात नहीं करूं तो सीधा मैं ये कहना चाह रहा हूं कि हमें इस आईसी के अंदर जितने भी ऑडियो के पैड है उनको वेरीफाई करना है कहां से आ रहे हैं। तो ये जो I2S वाली जो लाइन है ये सारी आपकी सीपीयू से आ रही। कहां आ रही है? ये देखिए, सीधी सीपीयू से आती है। अगर इनमें से एक लाइन भी ओपन होती है तो आपका पूरा साउंड बंद हो जाएगा। ये चीजें डायरेक्टली हम यहाँ क्यों आए हैं? क्योंकि छोटा मोटा काम ऑलरेडी इस फोन के अंदर हो चुका है। छोटा मोटा से मेरा मतलब पावर चेंज, रिंगर आईसी चेंज, सीपीयू रिबॉल, ये सारा उन्होंने कर दिया है। इसलिए हम डायरेक्टली फॉल्ट पे आए हैं कि यहां से फॉल्ट हो सकता है। जैसे हम सैमसंग A50 में आपने नोट किया होगा, स्क्रैच करके जो हम सीपीयू के नीचे स्क्रैच करके 7-8 जंपर होते हैं, उनमें से 1-2 जंपर कट जाता है, जिसके कारण आपका साउंड पूरा बंद हो जाता है। ठीक है, तो यहां पर इसमें जो कम्युनिकेशन यूज हुआ वो I2S कम्युनिकेशन इन्होंने यूज किया है। और इसके अलावा एक बार देखिए, बाकी पावर की बात है तो हमें इन पैड की एक बार जीआर चेक करनी है। किस किस पैड की जीआर चेक करनी है नोट करिए। मैंने जहां भी क्लिक किया लिखा PMI2C डाटा I2S डाटा 0 क्लॉक, इन लाइनों का हमें वैल्यू यानी जीआर चेक करना है, या जिस आईसी से कनेक्शन है उसका कनेक्शन हमें चेक करना है। ठीक है, तो इसके लिए हमें पावर आईसी को
रिमूव करना पड़ेगा, और पावर आईसी को रिमूव करके फिर हमें देखना पड़ेगा। अगर ये कम्युनिकेशन ओपन रहा तो हमें सीपीयू से इसका डायरेक्टली जंपर लेना पड़ेगा। यहाँ पर मैं एक बात और कहूंगा कि यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए होती है आई स्कैन। आई स्कैन से मेरा मतलब, आजकल के फोन उतने सक्षम नहीं आ रहे, उतने मजबूत बोर्ड नहीं आ रहे हैं जिनमें आप पहले फोनों की सील्ड आप खींच खींच के निकाल रहे थे तो उनको कुछ प्रॉब्लम नहीं हो रहा था, लेकिन आजकल के फोनों में वो दम नहीं है। आप किसी एमआई के फोन की या किसी भी फोन की आप सील्ड खींच के निकालते हैं तो उस दौरान लेयर ऊपर उठती है, और लेयर ऊपर उठने से नीचे से लाइनें कट जाती है, और ये ऐसे फॉल्ट होते हैं जो फिर बोलते हैं कि नहीं ये तो क्योंकि आईसी कर लेते हो आप, रिंगर आईसी चेंज कर लेते हो, पावर कर लेते हो, सीपीयू रिवॉल्व, और क्या करोगे? जब आपको लाइनों की जानकारी नहीं होगी तब आप क्या करोगे? रिटर्न करोगे, है ना? तो आपको इस चीज को समझना है। हमारे पास जो हैंडसेट आया था वो है सैमसंग, और मेरी कोई भी थ्योरी किसी भी सेट पे परफेक्ट नहीं है, किसी भी परफेक्ट नहीं भाई इसी के लिए ये मेरी ऑल ओवर के लिए रहती है। प्लेटफॉर्म कोई सा भी हो, सिस्टम यही चलेगा। मॉडल कोई मैटर नहीं करता, कंपनी कोई मैटर नहीं करती। आपको प्रोटोकॉल पता है, आपको कम्युनिकेशन पता है, उसका बेसिक पता है कि किस तरीके से वर्क इन आउट होता है, कौन अनेबल देता है, कौन वोल्टेज देता है, कहाँ से अनेबल आता है, वो सारा कुछ ठीक है। तो यहाँ पर ही वही बता रहा हूँ मैं आपको कि हमारे फ़ोन के अंदर आप देखते हैं कि आपको एक रिंगर आईसी देखने को मिलती है। क्या मिलती है? रिंगर आईसी। अब उस रिंगर आईसी से किसका कनेक्शन हो सकता है? रिंगर आईसी को जो कनेक्शन होता है वो कौन देता है, यानी किस लिए होती है ये रिंगर आईसी? किस लिए होती है? रिंगर बजाने के लिए, है ना? तो आपको ये चीज पता है कि रिंगर से दो टिप्स आपकी नॉर्मल कोयल के जरिए टिप्स निकलते हैं, और वो कहाँ जाते हैं? रिंगर पैड पे जाते हैं। ये हमारी है रिंगर आईसी। अब सबसे पहली बात यह है कि रिंगर आईसी की रिक्वायरमेंट समझना, इसका क्या क्या काम है। तो कोई भी आईसी हो, सबसे पहले उसकी मेन जो रिक्वायरमेंट होती है वो होती है, इस बात को आपको दिमाग में बिठा लेना है, सबसे पहले किसी भी आईसी की जो रिक्वायरमेंट होती है वो होती है वीपीएस। क्या होती है? वीपीएस होती है। अब मान के चलिए वीपीएस देख लिया आपने, इसकी जो एक 1 माइक्रो हेनरी की जो कॉइल लगी है वो भी आपने देख ली यहाँ पे। उसके बाद में आपने देखा कि ओनली मेरे फोन के अंदर रिंगर का इशू नहीं है, मेरे फोन के अंदर रिसीवर का भी इशू है, मेरे फोन के अंदर माइक का भी इशू है। तो आपको थोड़ा सा समझना पड़ता। अब इसमें हमने देखा प्रॉपर कहे या नहीं कहे, लेकिन रिंगर भी नहीं बज रहा था, आपने ध्यान दिया होगा, ठीक है। उसके बाद में हमें यह समझना है कि जो रिंगर बजाता है वो डेटा कौन देता है इसको। सबसे पहला सवाल, रिंगर जो बजाता है उसको डेटा कौन देता है। तो उसमें डेटा के लिए जो आपको मैंने ऑलरेडी आगे बताया कि उसके लिए जो आईसी जिम्मेदार होती है वो होती है कोडेक। आपको माइक सेक्शन में बताया मैंने, माइक में कोडेक क्या होती है? ऑडियो कोडेक। आपने नाम सुना होगा कि हमारे इस सिस्टम के अंदर वो ऑडियो कोडेक है, ये ऑडियो कोडेक वर्जन है, ये वो है, ये ऐसे पता बोलते हैं साउंड सेलिंग करने वाले, साउंड के जो इको वगैरह सेल करते हैं ना वो ऐसे बोलते हैं, ठीक है। तो इस बात को समझना है कि जो कोडेक है, ये कोडेक आपके इसको इनपुट देती है। कौन देती है? कोडेक। बीच में सीरीज में कैप रख के, मतलब सीरीज में क्यों? एनालॉग पास करवाना है, डिजिटल रोकना है, ठीक है। तो कोडेक ने इसको रिंगर को बजाने के लिए दिया, तो वही आवाज हमारे कान में भी सुनाई देती है, सिमिलर है। तो यही कोडेक आपके रिसीवर को भी किसी रजिस्टर के जरिए यही कोडेक देती है सप्लाई। कौन देती है? कोडेक। ओके। अब आगे आपका माइक, तो माइक को भी ये कोडेक एज ए डेटा के रूप में सीरीज में कैप रख के माइक पर भी ये सप्लाई भेजती है। रही बात वोल्टेज की, तो वोल्टेज पावर आईसी की तरफ से आएगा और एक ग्राउंड अलग रहेगा। आप लोगों को ये चीज पता ही होगी कि माइक के अंदर एक वीडीडी लाइन भी होती है, जो कौन देता है? एक डाटा और एक वीडीडी। ओके। वोल्टेज की बात आएगी कभी भी, आपको याद रखना है हमेशा पावर आईसी ही देगी। कौन देगी? पावर आईसी। ओके। और कोई कमांड, क्लॉक,
सिग्नल की बात आएगी तो सीपीयू देगा। कौन देगा? ओके। अब इस कोडेक को जो है, कोडेक से जो सिग्नल इसको मिल गया, अब उसके बाद में हमने ये सारी चीजें चेक कर ली, रिंगर आईसी चेंज, अगले का कहना है रिंगर आईसी चेंज कर ली, पावर चेंज कर ली। अब पावर की बात क्यों आ रही है कि इसके अंदर, पावर के अंदर ही कोडेक है, यानी बहुत सारे जो सस्ते हैंडसेट होते हैं उनमें पावर आईसी के अंदर ही कोडेक डाला रहता है। ओके। इस कोडेक, ये जो कोडेक है, इस कोडेक को ये डाटा कौन देता है? अब सवाल यहाँ पे यही आता है कि ये हमने देख लिया है, ये हमने देख लिया है, ये देख लिया है, ये हमने रिप्लेस कर दिया है और हमने सीपीयू को कर दिया है, तो फिर प्रॉब्लम क्या है? तो बात आती है आपके एक कम्युनिकेशन की, जिसको हम बोलते हैं I2S, इंटर इंटीग्रेटेड साउंड बस। साउंड के अंदर यूज होने वाला प्रोटोकॉल, साउंड के अंदर यूज होने वाला कम्युनिकेशन, यानी सीपीयू और कोडेक के बीच में कैसे कम्युनिकेशन होता है, कैसे एक ऑडियो सिग्नल को सीपीयू के थ्रू इसको दिया जाता है, कैसे वो आपको रेडियो में कन्वर्ट करके सुनाता है, रेडियो को ऑडियो में कन्वर्ट करता है, वही आपको इसमें बताने वाला हूं। तो यहाँ पर नेक्स्ट पार्ट जो है आपका वो है सीपीयू। कौन है यहाँ पे? नेक्स्ट पार्ट कौन है? सीपीयू। अब सीपीयू यहाँ पे क्यों जरूरी है? सीपीयू तो उनका कहना है, इन्होंने सीपीयू भी रिवॉल्व कर दिया, लेकिन हम सीपीयू को क्यों टारगेट कर रहे हैं? तो सीपीयू की तरफ से निकलने वाले कुछ कनेक्शन जो डायरेक्टली कोडेक को आते हैं। किसको आते हैं? कोडेक को। कौन से कनेक्शन? I2S। I2S में आपका जैसे एक क्लॉक की लाइन हो गई, एक डाटा की लाइन हो गई, एक बिट क्लॉक की लाइन होगी, ऐसे करके 4-5 कनेक्शन या 4 कनेक्शन सीपीयू से निकल के कोडेक को आते हैं। अगर इनमें से कोई एक ट्रैक भी, इनमें से अगर एक ट्रैक भी कोई ओपन हो गया, तो आपका जो, जिससे माइक ऑपरेट हो रहा है, जिससे आपका रिसीवर ऑपरेट हो रहा है, जिससे आपका साउंड ऑपरेट हो रहा है, पूरा बंद हो जाएगा। देखने में ऐसा मिला है कि रिंगर को जो कनेक्शन दिया जा रहा था वो सीपीयू की तरफ से दिया जा रहा था, लेकिन हमने रिंगर को भी चेक किया, रिंगर भी इसमें नहीं बज रहा था। ओके। तो यहां पर अगर इसमें से कोई एक भी ट्रैक ओपन हो जाता है, तो आपके ये वाले जो फीचर है, ये वाला जो डिवाइस है, ये आपका काम करना बंद कर देगा। कौन सा? माइक। कौन सा? रिसीवर। ये एक साथ ही बंद हो जाएंगे, और हमारे फोन के अंदर यही प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो हमें अभी जो चेक करना है वो कौन सा कनेक्शन चेक करना है? I2S, इंटर इंटीग्रेटेड साउंड बस, यानी एक ऐसा कम्युनिकेशन जो साउंड सेक्शन, साउंड में यूज किया जाता है, जो कोडेक टू सीपीयू के बीच में कम्युनिकेट होता है। तो हमने जब इसमें चेक किया तो हमें इसमें 2 लाइनें क्या मिली? क्या मिली? 2 लाइनें हमारी इसके अंदर ब्रेक मिली है। और कुछ पर्टिकुलर फोन ऐसे होते हैं जहां पर सिल्ट निकालने के दौरान ये ट्रैक टूटते हैं। आपने सैमसंग E50 भी देखा होगा, जो मेरा ओल्ड वीडियो पड़ा है, जिसमें जहां आप स्क्रू लगाते हैं नीचे की साइड, वहां से बोर्ड हल्का से बेंड होने के कारण 8-7-8 ट्रैक कट हो जाते हैं। यही कनेक्शन, तो उसमें भी ये साउंड के सारे काम करना बंद कर देता है। मैं दिखाऊंगा, ठीक है। तो आज हमने जो थ्योरी समझा है वो समझा है कोडेक टू सीपीयू के बीच में जो कम्युनिकेट है वो समझना। अब यहाँ पे रिवॉल्व करने वाले ये भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, चेंज करने वाले ये भी कर सकते हैं, वो भी कर सकते हैं। लेकिन बात रही थ्योरी की, बात रही स्कीमेटिक नॉलेज की, बात रही सेक्शन किस तरीके से वर्क करता है, वही आपके यहाँ काम आने वाला। इसीलिए मैं ज्यादा से ज्यादा आपको थ्योरी पे ध्यान देने के लिए बोलता हूँ। क्यों? लगाना निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। आज की टाइम में लगाना निकालना मैं कहूँगा 10% भी नहीं है। जो आप जितना लोड के साथ कह रहे हो ना, मैं कह रहा हूँ 10% भी नहीं है थ्योरी का। जितना थ्योरी टफ है ना, उसका 10% भी नहीं है। लेकिन आपको थोड़ा सा थ्योरी पे, मैं मानता हूँ कि थ्योरी हर एक के बस की बात नहीं है। थ्योरी हर एक को स्टार्टिंग में समझ में नहीं आती, थ्योरी हर एक को स्टार्टिंग में बोरिंग फील होती है। लेकिन अगर उस बोरिंग को आपने थोड़ा सा मेहनत करके, टारगेट करके अगर आपने कवर किया, तो मैं कह रहा हूँ आप लॉन्ग टाइम तक कभी किसी फॉल्ट में फंसोगे नहीं। इस टाइप के फॉल्ट में नहीं फंसोगे। फिर छोटा मोटा तो कोई भी कर लेगा, फिर आप क्या करोगे? नाम कैसे निकलते हैं? जो कोई नहीं कर पाए वो हम करें, जो कोई नहीं कर पाए वो हम करें, उसी में कठिनाइयां उसी में है।
तो नाम भी उसी में है, लेकिन जो सब कुछ कर रहे हैं वो भी हम कर रहे हैं, तो फिर आपको पता ही है मार्केट में कंपटीशन कितना है, कोई वैल्यू नहीं रहेगी। फिर वो बोला है मैं 30 में देता हूँ, बोला मैं 50 में दे रहा हूँ, वो बोला है कोई बात नहीं मेरे से ऐसे ही ले जाओ, वो वाली कंडीशन बन जाए। तो उस कंडीशन में आपको नहीं जाना है, आपको अपना एक अलग लेवल लेके जाना है, आपको एक अलग लेवल पे लेके जाना है, और इतना मेहनत करना है और ऐसा माइंड में रखना है कि कोई नहीं कर सकता वो मैं करूंगा, कोई नहीं कर सकता वो मैं करूंगा। उसमें आप फेल भी हो जाओगे, कोई इशू नहीं, आपको सीखने को ही मिलेगा, कुछ न कुछ आपको सीखने को ही मिलेगा। ओके, अब हम एक बार जाते हैं मेन स्क्रीन पर। और देखते हैं बोर्ड वैसे थोड़ा गंदा है ना, ओवर आईसी वगैरह पे काम हुआ है, कुछ कंपोनेंट भी तोड़े हुए हैं। ठीक है, तो ओवर आईसी को निकाले बाहर। ओवर आईसी हमने पिकअप कर दी है, और जैसे लगी थी वैसे आप देख सकते कैसे लगी थी। ऊपर हल्का सा मेरे को एक बोर्ड के अंदर कुछ नुकसान किया हुआ भी दिख रहा है, उसको हम देखेंगे बाद में, आइडेंटिफाई करेंगे कि क्या है। ठीक है, तो यहां से ये क्लीन हो गया। अब आप ध्यान दीजिए मीटर की तरफ कि ठीक है, अभी सामने है आपके स्क्रीन भी और इसमें भी दिख रहा है। तो यहाँ पे देखिए आपको एक पैड जो दिख रहा है वो दिख रहा है आपका ये वाला पैड। क्या लिखा है? PM I2S क्लॉक, PM I2S क्लॉक। अब उसमें ये लाइन कहां से आ रही पहले बताइए, कहां से आ रही होगी लाइन? है CPU से आ रही होगी। तो CPU से जब ये लाइन आ रही है, देखिए आप CPU से ये लाइन आ रही है तो फिर GR आना चाहिए। और इन्होंने बहुत बढ़िया एक पैड दिख रहा है, यहाँ पर CPU के पास छोटे छोटे टिप्स भी दिए बाहर, जिससे हम डायरेक्टली जंपर भी कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इस पैड पे हमें क्या चेक करना है? वैल्यू चेक करना है। ओके, कितना नंबर है खड्डे में? इसमें 2 नंबर, तो आ रहा वैल्यू। पहला पैड ही गलत निकल गया, पहला पैड ही ऐसा लग रहा है कि GR नहीं आ रहा है इसमें। ओके, एक इसके पास वाला इसमें आ रहा है, 2 इसमें आ रहा है, तो इसके नीचे इसमें GR आ रहा नहीं, आ रहा, इसमें भी नहीं आ रहा, और इसमें भी नहीं आ रहा। और ये दोनों लाइनें कहां से कनेक्टेड है? CPU से। तो फिर आपका साउंड सेक्शन कैसे काम करेगा? आप साइड में देख पा रहे हैं ये जो कनेक्शन है वो CPU के साथ कनेक्शन है। तो फिर आपका साउंड सेक्शन कैसे काम करेगा? ठीक है, ओके। इसके अलावा देखो और भी कहीं I2S की बात लिखी है, देखो I2S और कहाँ लिखा है, 1 2 और ये वाली भी ना, इस पे तो आ रहा है, इस पे नहीं आ रहा है। हाँ, इन दोनों में नहीं आ रहा, इन दोनों में आ रहा है ना। तो हमें 2 लाइनें ऐसी मिल गई जिसमें GR नहीं आ रहा है।
अब बात है ये कि बोर्ड में देखो, बोर्ड में यहां पर आपको एक टूटा हुआ दिख रहा है। क्या दिख रहा है? अब ये चीजें थोड़ी सी ऐसी है, यहां देखो, और इसको आप चेक करो, इसके अंदर ऐसा कोई पैड तो नहीं है जो यहाँ इसके साथ अटैच है। इधर देख लो ध्यान से, मैं धीरे धीरे कैसे इसको काट रहा हूं, आपको ऐसे धीरे धीरे ध्यान से, थोड़ा सा इधर ध्यान दो, मेरा ध्यान डाइवर्ट ना हो प्लीज। तो यहां से इसको धीरे धीरे करके ऐसे काटेंगे। ये देखो, इधर देख लो, ये यहाँ से टूटा हुई है, क्योंकि ये यहाँ तो सही है, ये वाला सही है, और ये मेरे को लग रहा है पूरा ग्राउंड है ये तो, लेकिन ट्रैक जो टूटा हुआ वो इसके नीचे है। देखो ये ट्रैक आ रहा है इधर से, तो कितने पेड़ पे जीआर नहीं आया था? 2 पे, और 2 पेड़ ही हमें दिख रहे हैं यहाँ पे। हाँ, अब हमें ये देखना है कि ये 2 पैड टूटे हुए तो हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि ये पैड वही हो। क्या है, थोड़ा सा हम उदाहरण के तौर पे देखा है कि बोर्ड और ट्रैक भी इधर है, हो सकता है यहाँ कुछ हमें मिले। तो यहाँ देखो, वो हमारा जो पैड था वो कौन सा था? ये था। एक का तो बी पा रहा है, ये एक का, ये यही थे ना, एक ये और एक ये, दोनों यही है, दोनों यही पैड है। वैल्यू आई थी, बी पाई थी आपस में, दोनों यही पैड है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, इनको आपस में जोड़ना पड़ेगा। जब इनको हम जोड़ेंगे तब देखते हैं हमारा रिजल्ट क्या है, क्या गिरा, तब रिजल्ट क्या है। तो अभी हमें जो चाहिए वो क्या चाहिए, माइक्रो जंपर। हो गया दोनों का जीआर चेक कर ले। तो अभी हम जो जंपर की है उसके अकॉर्डिंग इनका जीआर चेक कर लेते हैं। एक तो ये पैड था, इसमें वैल्यू आ रही है, एक ये था, इसमें वैल्यू आ रही है, दोनों एक तो नहीं है। ओके, अब हमें आईसी इंस्टॉल करना है और चेक करना है। सूख रहा है धीरे धीरे। आईसी का डॉट किधर था पता है आप लोगों को? नीचे। हमेशा डॉट याद रखने का, डॉट हमेशा आपको याद रखना है ना। चलो ठीक है, अभी हम आईसी वापस लगा देते हैं। हाँ,
है। अभी हमने जंपर कर दिया है देखिए, और अभी हम चेक कर लेते हैं कि हमारे जो फ़ोन के अंदर जो प्रॉब्लम थी वो फिक्स हुई नहीं। पहली बात यही है कि आईसी हमने डाली है विदाउट रिबॉलिंग, ऑन होना भी ज़रूरी है क्योंकि विदाउट रिबॉलिंग कभी कोई पैड आपस में टच हो जाते हैं। तो एक बार हम इसको ऑन करते हैं, तो देखिए ऑन तो हुआ है। अब हम देखेंगे चेक करके कि हमारे जो रिसीवर वगैरह है वो, या जो हमारे रिंगर वगैरह है वो चल रहे नहीं चल रहे। आया रिंगर बज गया, ओके। और ये भी बज रहा है। ये चेक करना चाहते तो कोई आ सके आके चेक कर सकते हैं। हाँ बजा बजा। है ना, तो रिंगर भी बज रहा है। अब माइक सर कैसे? एक मिनट, इसको बैक जा। मेरा हाथ जलाओगे यार। बज रहा, ठीक है। तो आपने देखा कि इसका ये भी काम कर रहा। अब रहा माइक पीछे, तो माइक का क्या सीन है भाई? माइक देख लेते हैं। हेलो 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 हेलो, देखो माइक भी काम कर रहा है। यानी नीचे सब बोर्ड का जो है लूज कनेक्शन है। हेलो हेलो, देखो हेलो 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 कर रहा है, तो माइक भी अपना काम करने लग गया। तो कहने का मतलब ये मैंने सेव किया और ये मैं रिकॉर्डिंग आपको सुनाने वाला हूं। अरे तेरी, बज रही है, वॉल्यूम कम है। आ रही है लेकिन आवाज मेरे साथ वॉल्यूम कम हो रखी है। ओके, तो आप देख सकते हैं ये भी आवाज आ गई है। आपको पता चल गया माइक काम कर रहा है नहीं कर रहा। ओके, तो हमारा जो साउंड का इशू था वो फिक्स हो गया है। जो दो ट्रैक हमारी क्लॉक और उसके I2S कनेक्शन के ओपन थे, तो प्रॉपरली हमने ये फिक्स कर दिया है।